हेलो फ्रेंड, मैं फार्मासिस्ट विकास। आज बात करेंगे कोरेक्स डीएक्स के बारे में। कोरेक्स डीएक्स का कंपोजिशन डेक्स्ट्रोमेथासोन हाइड्रोक्लोराइड क्लोरफेनामाइन में लेड होता है। कोरेक्स डीएक्स सिरप का यूज़ सूखी खांसी में किया जाता है, जैसे आंखों से पानी आना, चीखे तथा गले में दर्द होना, नाक का बहना। कोरेक्स डीएक्स हमारे ब्रेन में प्रेजेंट कफ सेंटर को डिफ्रेश कर खांसी में राहत देती है। इसकी डोज के बारे में बात करें, 5 साल तक के बच्चों में 2.5 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं। 10 साल तक के बच्चों में 5 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं। मेडिसिन से संबंधित कुछ नया सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।